मोहम्मद शमी जानते हैं भारतीय गेंदबाजों में से एक अद्वितीय नाम है। टेस्ट में तो भैया पूछिए नहीं, अद्वितीय है। आपको बताना चाहता हूं, न्यूज 18 को एक बयान दिए है मोहम्मद शमी कि मेरे हिसाब से ये 3 नाम अद्वितीय नाम है। सबसे बेस्ट कैप्टन कौन है मेरे हिसाब से मालूम है? मोहम्मद शमी के अनुसार महेंद्र सिंह धोनी अब तक के सबसे बेहतरीन कप्तानों में से एक कप्तान है मेरे हिसाब से। फिर पूछा गया दूसरा सवाल कि सबसे बेहतरीन बैट्समैन कौन है, बेस्ट बैट्समैन कौन है? विराट कोहली का नाम अब तक के सबसे बेहतरीन बल्लेबाजों में से एक बल्लेबाज है, बेस्ट बैट्समैन। तीसरा वाला तो सबसे खतरनाक, पूछा गया कि सबसे खतरनाक बैट्समैन कौन है अब तक के। उन्होंने कहा कि मेरे हिसाब से रोहित शर्मा है सबसे खतरनाक बैट्समैन में से एक बैट्समैन। शायद आपको ये बात पसंद आई होगी।